हाय, दिस इज़ मी APS आलू वालिया। व्हाट्सअप गाइस, आज हम बात करेंगे डिस्क बल्क की, जो हर एक जिम पर्सन को होती है, क्योंकि बिकॉज हमारी जो स्पाइन है वो इस तरह से है। जब हमारे लो बैक पेन होते हैं, हम सोचते हैं हमारी डिस्क हिल गई है, डिस्क बल्क हो गया। उसे प्रॉपरली बोलते हैं डिस्क बल्क, जो यहाँ से प्रेशर आना शुरू होता है और यहाँ पर दर्द जाती है और यहाँ से नीचे भी आती है। सम टाइम लोग क्या करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं और बोलते हैं सर्जरी होगी, इसकी सर्जरी के बिना कोई इलाज नहीं है। फर्स्ट हमें एक्सरसाइज सही ढंग से लगाना चाहिए। जो प्रॉपर इंस्ट्रक्चर सही जगह से बताएगा, सही एंगल बताएगा, उसकी कभी ये प्रॉब्लम नहीं होती। अगर हो भी गई है, इसकी एक एक्सरसाइज होती है, बहुत सारी एक्सरसाइज, हम आपको फ्यू टिप्स में 4 एक्सरसाइज बताएंगे और वो आप करेंगे तो इससे प्रॉब्लम से आपका सोल्यूशन मिल जाएगा। सो डिस्क हमारी इस स्ट्रक्चर से होती है। जब हम इसको एक्सरसाइज करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो ऐसे खुलती है ये डिस्क। तो डिस्क बल्क में क्या होता है, एक सीमेंट है, सीमेंट में क्रैक्स आ जाते हैं, उसे हम स्ट्रेच कर रहे हैं, खोल रहे हैं पर जोड़ नहीं रहे। जोड़ने के लिए उसको फ्लेक्सिबिलिटी फॉर्म में एक एंगल होते हैं, उन्हें जोड़ना पड़ता है। सो प्लीज़ नोटिस दिस गाइस। और ये हमारे हैं जिम इंस्ट्रक्टर, इसी के साथ मैंने कोचिंग की है। और ये भाई है हमारा, इसका पेज है, लाइक कीजिए, संदीप साबरा नाम करके। ठीक है जी। बंदा नॉर्थ इंडियन है, एक डॉलर ला के खा देते हैं, लाइक चेक लो, चलो भैया। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा पोर्शन ऐसे होगा सीधा, और हमारी जो नेक है ऐसी होगी, और ये एंगल नीचे जाएगा बीच में, और इस जगह का प्रेशर यहाँ पर आएगा, इस जगह पर प्रेशर आएगा प्रॉपर। आपको दिखाई भी दे रहा होगा, ये नीचे जा रही है, ऊपर आई है, ऐसे नॉर्मल है, और फिर नीचे जाएगा, यहाँ प्रेशर आएगा प्रॉपर। ये L6 और L5 के बीच में जो पोर्शन है, इस जगह पर ज़्यादा प्रेशर आएगा और यहाँ पर नहीं। इसके लिए हमारा अलग एक्सरसाइज है। इसे हमें 15 से 20 सेकंड तक ऐसे रखना होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्टिंग करेंगे तो ज़्यादा प्रेशर मत डालिए, नियर अबाउट 5 और 10 के काउंट कीजिए। दोबारा जाइए, 1 2 3 4 5, अगेन 1 2 3 4 5। इस तरह से हमें 15 तक लेके जाना है और हमारी प्रॉब्लम नेचुरली सॉर्ट आउट हो जाएगी। अगर नहीं हो रही है तो डॉक्टर के पास तो जाना ही जाना है, पहले एक्सरसाइज करके ठीक करेंगे। अगली नेक्स्ट एक्सरसाइज इस तरह से प्रॉपर बैलेंस होना चाहिए आपके हाथ पर और इस जगह पर, घुटने पर बैलेंस होगा, और ये स्ट्रक्चर यहाँ पर प्रेशर आएगा। अगेन 1 2 3 4 5 आना चाहिए, राइट। और अगली तो यहाँ राइट। इस तरह से हम ऊपर उठेंगे और हमारी जो एल्बोज हैं वो पूरी नहीं खुलेंगी, ऐसे पूरी खुल जाएंगी, ऐसे पूरी नहीं खुलनी चाहिए। आपको बेंड रखनी है यहाँ से, ठीक है, इधर से यहाँ से बेंड रखेंगे और प्रॉपर प्रेशर यहाँ आएगा, डाउन। अगेन अब 1 2 3 4 5 डाउन, और यहाँ पर प्रॉपर प्रेशर आना चाहिए। ये स्ट्रक्चर आपका ऐसे बन जाएगा नीचे को। अगेन राइट, 1 2 3 4 5 डाउन। अभी क्या होता है, कई बंदों के होता है प्रॉब्लम, इस जगह में दर्द आना शुरू हो जाएगा, ये दोनों साइड्स में दर्द आना शुरू हो जाएगा। सीमेंट मतलब कि प्रेशर पड़ रहा है तो वो बाहर निकलेगा। उसको कंट्रोल करने के लिए हम एंगल चेंज करेंगे, एक एल्बो सीधी रखेंगे और एक को बेंड रखेंगे इस तरीके से, और पीछे देखेंगे, और ये प्रेशर हमारा इस जगह पर आना शुरू हो जाएगा, उसके अपोजिट। ओके, देन नेक्स्ट ये देखिए, आपको एल्बो पूरी ऐसी बेंड रखनी है, इस एल्बो को सीधा करना है और प्रेशर इस जगह पर आएगा, बेंड डाउन। वही 5 का काउंट करना है, फिर दोबारा राइट साइड 1 2 3 4 5 डाउन, अगेन 1 2 3 4 5 डाउन, इस जगह पर प्रेशर आएगा। और अगली नेक्स्ट एक्सरसाइज अगर कई बंदों से घुटने पर बैठ कर ये चीज नहीं होगी तो वो लेट कर भी कर सकता है, इसका भी प्रॉपर प्रेशर यही आएगा। नेक्स्ट 1 2 3 4 5। ध्यान रखना है, अगर जब ये एंगल आप लेट कर करेंगे तो आपको अपनी मुट्ठी को बंद रखना है। दोबारा करके देखिए, 1 2 3 4 5 डाउन। अभी वो स्ट्रेच वो टेबल मार आ रहे वो टेबल इतना जाना
एक आपको पुशअप लगाना है इस तरह से, और अगेन वापस, फिर उसी जगह कंडीशन में वापस आएंगे और फिर वापस जाएंगे उसी कंडीशन में। प्रॉपर एंगल आप वीडियो को रिवाइंड करके देख लेना, ये एंगल प्रॉपर सही होगा तो आपको बेनिफिट पता चल जाएगा। अगेन थैंक यू संदीप कुमार जी, खड़े हो जाइए। अगर ये एक्सरसाइज से भी नहीं ठीक हो रही है तो हमारे पास आइए, फिर तो हम झटका ही देंगे आपको। एंड लव यू गाइस। अगर वीडियो लाइक की, सब्सक्राइब करना मत भूलना और लाइक का बटन जरूर दबाना और भाई का पेज भी फॉलो करना। दोबारा बोलो, संदीप सामने इंस्टा एफ भी दोनों कर दे अपना ठोके। लव यू ऑल।